महोदय, कोडीन कफ सिरप का मुद्दा जो इन्होंने उठाया है, कोडीन कफ सिरप से उत्तर प्रदेश के अंदर कोई मौत नहीं हुई और सरकार ने इसके लिए 79 अभियोग अब तक दर्ज किए हैं। इसमें 225 अभियुक्तों को इसमें नामजद किया है। 78 अभियुक्त अब तक गिरफ्तार हुए हैं। 134 घरों पर एक छापेमारी की कार्रवाई हुई है। इस मामले में कोई भी अपराधी छूटने नहीं पाएगा और चिंता मत करिए, समय आने पर बुलडोजर एक्शन भी उसकी तैयारी भी रहेगी। उस समय चिल्लाना मत करिए।